नमस्कार, मैं साक्षी और आपका स्वागत है द प्रिंट लाइन्स में। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी दिल्ली में आज यानी सोमवार को आंशिक रूप से बादल और धुंध छाए रहने की संभावना जताई है। जी हां, इसके साथ ही सोमवार को तेज हवाओं के साथ बारिश होने, मंगलवार और बुधवार को बादल छाए रहने और बारिश की संभावना जताई गई है। फिर मिलेंगे कुछ महत्वपूर्ण खबरों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।